हेलो फ्रेंड्स, आप सभी को स्वागत है आवर डेली लाइफ 24/7 पे। तो आज का जो मेरे टॉपिक है हिचकी क्यों आती है और इसका घरेलू उपचार क्या है, तो इसके बारे में बात करते हैं। हिचकी हमारे शरीर का एक रिफ्लेक्टिव एक्शन है, यानी प्रतिवर्धी क्रिया है। हिचकी हमारे एब्डोमेन में डायफ्राम की मसल्स का कॉन्ट्रैक्शन इरेगुलर हो जाने से हिचकी आती है। ज़्यादातर केस में हिचकी एक बार, दो बार या बार बार आता है, या एक घंटे तक लगातार, 2 घंटे तक लगातार, या कई बार इससे ज़्यादा टाइम तक भी आता है। तो चलिए मैं इसका कॉज की बात करता हूँ, इसका कारण क्या है। तो अल्कोहल का अत्यधिक सेवन करना या कार्बोनेट फ्लूइड का सेवन करने से भी आपको हिचकी आ सकता है। ओवर डाइट, अधिक भोजन करने से भी हिचकी आता है। या आप खाना जब खा रहे हैं तो जल्दी जल्दी खाना खा लेना, स्पाइसी फूड का प्रयोग करना, या अत्यधिक तनाव और उत्तेजना, स्मोकिंग करना, इसके कारण भी आपको हिचकी आता है। कई बार इसके अलावा आपको गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल कंडीशन है, वो ख़राब हो जाने के कारण भी आपको हिचकी आती है। कॉन्स्टिपेशन, कब्ज जब होगा उस समय भी आपको हिचकी आ सकता है। किसी इन्फेक्शन या ट्यूमर हो गया है तो उसके कारण भी आपको हिचकी आता है। या हमारे न्यूरॉन यानी नर्व का डैमेज होने के कारण भी आपको हिचकी आ सकता है। या कई बार दवाइयों का सेवन भी हिचकी के कारण हो सकता है। तो चलिए मैं इसका घरेलू ट्रीटमेंट की बात करता हूँ। हालांकि हिचकी कुछ समय स्वतः ही ठीक हो जाता है, लेकिन अगर किसी कारण हिचकी बहुत ज़्यादा हो या इसका उपचार किया जाना चाहिए, तो घरेलू उपचार पहले बात करते हैं। तो आप ठंडा पानी पीना चाहिए, ठंडे पानी के गरारे कीजिए, या बर्फ़ का टुकड़े है मुंह में रखकर चूसिए, जिससे क्या होगा कि आपका माइंड डिस्टर्ब होगा और हिचकी बंद हो जाएगी। ठंडे पानी को आप आगे की ओर झुककर भी एक दो घूंट पी सकते हैं, जिससे आपका हिचकी बंद हो सकता है। दूसरी बात करता हूँ, तो आप अपने सांस को थाम कर रखना चाहिए और मुंह नाक से बाहर सांस नहीं निकल पाए, जिससे क्या होगा कि हमारे ब्लड में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा बढ़ती है, जिसकी वजह से हमारा माइंड डिस्ट्रैक्ट होता है और हिचकी बंद हो जाता है। तो यानी कि अपने नाक और मुंह को थोड़ी देर के लिए बंद करके रखेंगे, जिससे उसमें क्या होगा कि कार्बन डाइऑक्साइड की लेवल आपके ब्लड में बढ़ेगा, जिससे क्या होगा कि आपका जो माइंड है डिस्ट्रैक्ट होगा और हिचकी स्वतः बाहर बंद हो जाएगा। इस प्रक्रिया को आप 3 से 4 बार दोहराइए। इसके अलावा नंबर 3 पे बात करता हूँ, तो 1 चम्मच आप मुंह में शुगर या मिश्री लेकर 5 से 10 सेकेंड तक मुंह में रखें और उसको फिर 1 गिलास पानी के साथ पी लीजिए। उससे क्या होगा कि जो आपका वेनस नर्व है वो स्टिमुलेट होती है और हिचकी बंद हो जाता है। लेकिन अगर आपको घरेलू उपचार से आपको हिचकी बंद ना हो, फिर भी बार बार आता है, तो आप अपने नज़दीकी डॉक्टर से संपर्क करें।